बेल्जियम भारत का दूसरा सबसे बड़ा यूरोपियन ट्रेडिंग पार्टनर है। सन 2014 में बेल्जियम ने भारत के साथ 12 बिलियन पाउंड का व्यापार किया। बेल्जियम की कंपनीज भारत में हीरे के अलावा फ्रेश फ्रूट्स, आलू और उसके अलावा रिफाइंड चॉकलेट्स और हैवी मशीनरीज भी सप्लाई करती हैं। वहां की कुछ जानी मानी बड़ी कंपनीज भारत में मेक इन इंडिया भी प्रारंभ कर चुकी हैं। भारत और बेल्जियम के व्यापारिक रिश्तों को नई उड़ान देने के लिए बेल्जियम लग्जमबर्ग बिजनेस एसोसिएशन, फिक्की और उत्तर प्रदेश सरकार ने मिलकर 8 फरवरी को लखनऊ में एक सेमिनार आयोजित किया, एक दिन का कार्यक्रम आयोजित किया जिसमें उपस्थित थे भारत में बेल्जियम के राजदूत। हमारे साथ हैं किंगडम ऑफ बेल्जियम के भारत में राजदूत श्री जन लक्स जी। वेलकम टू इंडिया मिस्टर जन लक्स। सर काइंडली टेल अस एज टू व्हाट इज दिस प्रोग्राम ऑल अबाउट। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। टुडे वी आर हियर इन लखनऊ बिकॉज वी वांट टू इंक्रीज द इकोनॉमिक एंड कमर्शियल इंटरैक्शन links between UP and Belgium. UP is, after all, the most populous state of the Indian Federation, and it's a very dynamic state, we realize. So we wanted to come here and present to the people here Belgium, the Belgian economy, possibilities of economic cooperation with Belgium, and also, more specifically, we also want to present to them, to the people here, our knowledge, our know-how in terms of water treatment, because this is a very important subject nowadays. So these are the two main elements of our program today. This for the first time, I hope, that Belgium Embassy has organized any such program here at Lucknow. Or before this, any program was organized? I think it's the first time that we have a program of this nature here in Lucknow. I had a very nice meeting, at the honor of meeting Chief Minister Akhilesh Yadav yesterday, and we talked also about about the economic development of UP, and definitely there is so much of potential in this state that we feel that we have to be here, we have to be present here. Well, we are talking to the ambassador of Belgium right now here at Lucknow. Let me ask you from the ambassador himself as to how UP is viewed in Europe. Well, like in UP, you have, for example, the Taj Mahal. And everybody knows about the Taj Mahal. But I think there are very few people who know that Taj Mahal is part of UP. So I think it's important for people to realize that in Europe also. UP is a huge state, 220 million inhabitants, I believe, which is more populous than any of the European states. So it is a very large state. And in that sense, I think UP should still be better known in Europe. Well, with your permission, I want to ask Mr. Lux as to what is he viewing at in UP, as to what are the areas where economic cooperation can be, you know, reciprocally, you know, beneficial for both the countries, for this state and Belgium at one side. I think, as well UP as Belgium, we have very diversified economies. So cooperation or business interaction could be in so many domains. Chemicals, textiles, biotechnology, logistics, any type of renewable energy, like I mentioned before, water treatment, the whole Clean Ganga project, for example, is so important. So there are many, many subjects, even services, IT, ICT, all these domains have possibility, have potential. In Western UP, already now, which is actually Noida, we have already some major Belgian companies that are present there, but we think that this is such a big state, so there is also potential more to the east of Noida to interact. That's right, you know, Belgium, I suppose, Mr. Ambassador, Belgium witnessed industrialization in 19th century. So you had all those problems where soil, some problems in soil and in rivers, and some innovative techniques have been introduced by Belgian companies to clean the soil, to clean the water. What techniques do you want to, you know, rope in India, and especially in the constituency of the Prime Minister of India, Mr. Narendra Modi, the constituency that is Varanasi, which is known for Holy Ganges, Holy Ganga? Well,
the interaction that we're trying to create now is especially to be able to identify especially which techniques can be used in what situation, because the problems related to water are very diverse. You've got industrial wastewater, but you've got also city wastewater, which are different in nature. So for each of these different types of polluted water, you need different types of techniques. We have all of them, but we have to see in each city, in each place, how these technologies can be put to good use. For example, take Kanpur, where you've got a lot of tanneries, the leather industry. Now, obviously, that requires special technologies to clean the water that has been dirtied by these chemicals. And so here we're trying to see if we can maybe, together with the local authorities, also have some pilot projects so that people can see how efficient those technologies are. You know, in center we have a new government. 1.5 years back, government came in existence. So how are the relationship, how do you define the relationship between India and Belgium now, in the changed regime? Well, we have traditionally very good relations with India. After all, India is the largest democracy in the world. Belgium is also a democracy. On top of that, Belgium is the heart of Europe, and we have the capital of, not just Brussels as the capital of Belgium, but it's also the capital of the EU. So obviously, relations between our countries, between Belgium and India, is very important. It always has been. And we hope that now, also with the new government, we can continue to bring forward these good relations and try to even make them better and intensify them. Let me tell our viewers that through reliable sources, Doordarshan team has come to know that wife of Mr. Ambassador belongs to India. So let me ask you, can he speak something in Hindi for benefit of all of us? Hindi bolta hoon, lekin mera vocabulary bahut kam hai. Meri bibi UP ka hai. 30 aur 2 saal se marriage hua. Unka parivar Eastern UP ka hai. Thank you so much, Mr. Lux, for being with us. Thank you so much. All the best. Thank you very much indeed. Thank you. Netherlands, France, Germany, और Luxembourg से घिरा Kingdom of Belgium पश्चिमी यूरोप का एक संप्रभु गणराज्य है. यूरोपियन यूनियन के फाउंडिंग मेंबर्स में से एक बेल्जियम अब उत्तर प्रदेश राज्य में भी व्यापार की संभावनाएं तलाश रहा है. आपको जानकर ताज्जुब हो सकता है कि इस देश की आबादी मुंबई की आधी यानी लगभग 1,10,00,000 है. 8 फरवरी को लखनऊ में आयोजित सेमिनार में इस बात पर खुलकर विचार विमर्श हुआ कि भला किस प्रकार भारत और बेल्जियम आपस में व्यापार की नई संभावनाएं तलाश सकते हैं. बेल्जियम लक्समबर्ग बिजनेस सेशन एक बॉडी है जो डेली बेस्ड है, बट इट इज रिप्रेजेंटिंग टुडे 65 कंपनीज. तो 65 कंपनियों को जिनके अंदर काफ़ी सारी बेल्जियम की लग्जमबर्ग की कंपनीज हैं, प्राइमरली जो नॉर्थ इंडिया बेस्ड हैं कंपनीज, उनको रिप्रेजेंट करता है, उनके बिजनेस इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट करता है एज एन एपेक्स बॉडी टू रिप्रेजेंट देयर इंटरेस्ट एंड टू प्रोवाइड अ प्लेटफॉर्म फॉर देम टू स्पीक ऑन द मैटर्स विच आर ऑफ इम्पॉर्टेंट इंटरेस्ट. तो इसमें हिंदुस्तान और बेल्जियम, एज यू रिमेंबर, एज यू वुड नो, आज की डेट में एक बहुत इम्पॉर्टेंट एक ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं एक दूसरे के साथ. हिस्टोरिकली जो इंडिया और बेल्जियम का ट्रेड रहा है वो डायमंड ओरिएंटेड रहा है, लेकिन अब बहुत सारी अदर एक्टिविटीज़ हैं औद्योगिक क्षेत्र के अंदर, जैसे इंजीनियरिंग गुड्स, वाटर ट्रीटमेंट टेक्नोलॉजी, पोल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट, इंजीनियरिंग सर्विसेज, यू नो, देन लॉजिस्टिक्स और ट्रेडिंग एंटरप्राइजेस, प्लस पोर्ट्स, ट्रांसपोर्ट, जिसके अंदर इन दोनों देशों के अंदर बहुत एक अच्छा एक तालमेल शुरू हो गया. और बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जिन्होंने इंटरेस्ट दिखाया, क्योंकि बेल्जियम के पास एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी की टेक्नोलॉजीज अवेलेबल हैं जो वो प्रोवाइड करती हैं इंडियन एंटरप्रेन्योर्स के लिए, और इंडियन एंटरप्रेन्योर्स को वो इनवाइट भी करते हैं टू सेटअप द बेस इन बेल्जियम, जिसमें करीब आप समझिए कि 500 मिलियन कंज्यूमर्स, क्योंकि बेल्जियम की लोकेशन एक बहुत ही सेंट्रल जियोग्राफिकल लोकेशन है यूरोप के अंदर, तो 500 मिलियन कंज्यूमर्स के पास एक्सेस है इफ़ दे आर एबल टू सेटअप अ बेस इन बेल्जियम. सो
मैं समझता हूँ कि बेल्जियम और हिंदुस्तान के बीच में एक बहुत ही एक अच्छा समन्वेश और बहुत अच्छा तालमेल है उसके साथ। बेल्जियम एक छोटी कंट्री है साइज के हिसाब से, छोटा प्रदेश है। हिंदुस्तान तो एक बहुत विशाल देश है और सारी पॉपुलेशन मेरा ख्याल 1 करोड़ या 1 करोड़ से कुछ लगभग ऊपर है। तो बेल्जियम का सारा ग्रोथ और जो उनका उन्नति रही है वो इस बेसिस पर रही है कि हमने बिजनेस को किस तरह से फैसिलिटेट करना है, उसको आसान कैसे बनाना है। क्योंकि जब आप एक बिजनेस का ओरिएंटेशन एक्सपोर्ट वर्ल्ड मार्केट को देखते हैं तो आप अपना जो स्ट्रक्चर है उसको डिफिकल्ट नहीं बना सकते, नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाएगी लोगों के लिए फ्रॉम अ वर्किंग पॉइंट ऑफ व्यू। तो उन्होंने एक बहुत फैसिलिटेटिव वे से बनाया हुआ है जिसके अंदर एंटरप्राइज इनोवेशन न्यू टेक्नोलॉजी का एक बहुत ही अच्छा उन्होंने समन्वेश रखा हुआ है और बहुत ज़्यादा इनकरेजिंग एक इकोसिस्टम प्रोवाइड किया हुआ है। हमेशा क्या होता है इंडिया में कि हम जाते हैं मुंबई, जाते हैं दिल्ली, बेंगलोर, हैदराबाद, चेन्नई, उसके अलावा हम कहीं और देखते नहीं है ये सोच कर कि यहाँ पर तो कुछ होगा नहीं, कोई एंटरप्रेन्योर्स नहीं होंगे। लेकिन इसमें क्या होता है जो स्मॉल और मीडियम साइज एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको हम भूल जाते हैं जो काफ़ी बिजनेस करते हैं यूरोप के साथ। और जब कोई यूरोप के साथ बिजनेस करता है तो हम उन्हें ये बताने की कोशिश करते हैं कि भाई देखो यूरोप में सिर्फ जर्मनी नहीं है, सिर्फ फ्रांस नहीं है, सिर्फ यूके नहीं है, हमारा देश है, छोटा देश है, उसकी पॉपुलेशन बम्बई से भी कम है पूरे देश की, लेकिन एक गेटवे हो सकता है कि आप उसे इस्तेमाल करें, वहाँ का जो टैक्स रजीम है यहाँ पर जो आपको बेनिफिट्स मिलते हैं जैसे एम्प्लॉयज़ मिल सकते हैं तो उसका आप बहुत लाभ उठा सकते हैं। इनकी स्पेशलाइजेशन है ट्रीटमेंट ऑफ वाटर के ऊपर, तो इनका ये कहना है कि अगर आपका जैसे डिस्टिलरीज है उसमें जीरो डिस्चार्ज उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट चाहती है उसमें ये लोग सहायता कर सकते हैं। ये लोग केवल टेक्निकल कोलैबोरेशन देंगे, आपको सारा इक्विपमेंट इंडिया में ही बनाना पड़ेगा। तो ये एक बहुत बढ़िया चीज़ है कि मेक इन इंडिया के लिए, ये टेक्नोलॉजी हमारे पास में विदेशी है लेकिन बनाएंगे हम भारत के अंदर और जीरो डिस्चार्ज के ऊपर जब हम चले जाएंगे तो वही हमारी रिक्वायरमेंट है। पॉल्यूशन नील हो जाएगा जो कि अभी सबसे अधिक पॉल्यूशन या तो टेंडरी में है और या डिस्टिलरीज में है, ये समाप्त हो जाएगा तो बहुत बड़ी सहायता रहेगी हम लोगों की। अब जैसे हम लोगों को मालूम होने के बाद में हम लोग अपने मेंबर्स को SMS द्वारा सूचित कर देते हैं कि इस प्रकार की एक फैसिलिटी अवेलेबल है, अगर आप उनसे कोलैबोरेट करना चाहें तो वो हमसे संपर्क करेंगे और हम फिर लाइकवाइज एम्बेसी से संपर्क करेंगे। कभी बैटलफील्ड ऑफ यूरोप के रूप में जाना जाने वाला बेल्जियम प्रारंभ से ही व्यापार, वाणिज्य और संस्कृति के क्षेत्र में धनाढ्य वैश्विक केंद्र रहा है। 20वीं शताब्दी में अफ्रीका में इसके कई उपनिवेश हुआ करते थे। भारत के साथ प्रगाढ़ होते इसके रिश्ते स्टार्टअप जैसी योजनाओं को नई गति और ऊष्मा प्रदान कर सकते हैं। मोदी जी का कहना है कि वी आर अ वेरी यंग कंट्री एंड बाय 2020-2030 हमारी जो पॉपुलेशन होगी वो दुनिया में यंगेस्ट पॉपुलेशन होगी। इसके लिए उन्होंने बहुत अच्छा मिशन दिया है स्किल इंडिया। स्किल इंडिया जो है वो केवल आपको स्किल इंडिया और स्टार्टअप इंडिया के अंदर आपको अपनी प्रतिभाओं को बढ़ाना है, साथ ही साथ नई टेक्निकल इनोवेशंस करनी है जो कल के व्यापार को सजाएंगी। इसके अंदर जो बेल्जियम का रोल है, बेल्जियम के अंदर आपका रिसर्च एंड डेवलपमेंट को काफ़ी ज़्यादा उत्साहित किया जाता है, प्रोत्साहन दिया जाता है। एक तो वहाँ का जो लर्निंग सिस्टम है, एजुकेशन सिस्टम है यूनिवर्सिटीज वगैरह का, वहाँ के लेवल से लेकर वहाँ की जो सरकार है जो अनेक इंसेंटिव देती है, इंसेंटिव आपके टैक्स सेविंग के अंदर है, आपको बिजनेस एस्टैब्लिशमेंट के हैं, साथ ही जो IP प्रोटेक्शंस हैं, IP प्रोटेक्शंस आर वन ऑफ द बेस्ट इन द वर्ल्ड। क्योंकि जब भी आप कुछ भी क्रिएट करते हैं तो इट इज़ इम्पॉर्टेंट दैट इज रिस्पेक्टेड ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड एंड साथ ही साथ आपने जो एक इनोवेशन किया उसका सम्मान भी हो, तो वो सम्मान आपको केवल और केवल बेल्जियम या बेल्जियम जैसे देशों से ही मिलता है। बैंकिंग काफ़ी डेवलप्ड है वहाँ पर इंडस्ट्री, यूरोप में आज की डेट में डिपॉजिट्स के ऊपर नेगेटिव रेट ऑफ इंटरेस्ट है, तो इसका मतलब क्या होता है कि जो बिजनेसेस को पैसा उधार पे मिलता है वो काफ़ी कम ब्याज दर पे मिलता है। तो किसी भी बिजनेस के लिए बेस्ट क्या है कि भाई मनी इज द मेन रिसोर्स, सो दैट रिसोर्स इज अवेलेबल एंड अवेलेबल एट अ लो प्राइस। आप जब दूसरों से मिलते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें पता चलती हैं, हो सकता है कि कोई इमीडिएट फ़ायदा सबको ना हो लेकिन लॉन्ग रन में
कोई ना कोई चीज़ जो है वो क्लिक कर सकती है। तो एवेन्यूज खुल रहे हैं उत्तर प्रदेश में यहाँ के लोगों के लिए, यहाँ के एंटरप्रेन्योर्स के लिए, वो एक अच्छी चीज़ है। और इस तरह के ओकेजन्स जो है आपको एक्सपोजर देते हैं, आप दूसरों के बारे में जानते हैं, उनकी क्या नई पॉलिसीज़ हैं, क्या हो रहा है उनके एंटरप्राइजेस में, बिजनेस वर्ल्ड में, तो आपको कई चीज़ों की जानकारी मिल जाती है। भारत और बेल्जियम की दोस्ती बहुत पुरानी है। टाटा मोटर्स, टेक महिंद्रा और कॉग्निजेंट जैसी भारतीय कंपनियां ब्रसल्स में अपने झंडे गाड़ चुकी हैं। भारत की एक बहुत बड़ी आबादी एंटवर्प और लिम्बर्ग में रहती है। बेल्जियम के शानदार रेल और रोड नेटवर्क के कारण भारत की तमाम कंपनीज बेल्जियम के साथ अपने व्यापारिक रिश्तों को सुदृढ़ करना चाहती हैं। और इसी की वानगी है लखनऊ का ये सेमिनार, जहां दोनों देशों के महारथी आपस में मिलकर बैठकर इस विषय में चर्चा कर रहे हैं। केंद्र सरकार के स्वच्छ गंगा अभियान का पहला चरण इस वर्ष अक्टूबर में पूरा हो जाने की संभावना है। नमामि गंगे गंगा समग्र अभियान केंद्र सरकार की उच्च प्राथमिकताओं वाले क्षेत्र हैं। 8 फरवरी को लखनऊ में आयोजित सेमिनार के दूसरे सत्र में जल संशोधन तकनीक के विषय में भी चर्चा हुई। बातचीत इस विषय पर केंद्रित रही कि भला कैसे बेल्जियम इस दिशा में भारत का मददगार साबित हो सकता है। आदिगंगा अर्थात गोमती से लेकर गंगा तक की सफाई का कार्य कैसे दोनों देश मिलकर कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश में जो गोमती में कार्य किया गया है, ये पूरे देश के लिए एक इतिहास है, जिसमें कि मात्र 9 महीने के अंदर गोमती नदी में जितने भी पैरेलल ड्रेन बनाकर जितने भी गंदे 34 नाले थे सबको उसको टैप किया गया है, और साथ में डायफ्राम को ड्रेज किया गया है, नदी को साफ किया गया है। अब आगे बनारस में और कानपुर में भी चलने का इरादा है। जो टेक्नोलॉजी के फील्ड में अब विभिन्न देशों से विभिन्न प्रकार के लोग अभी आए हैं, साइंटिस्ट और टेक्नोलॉजी, उनसे वार्ता कर रहे हैं कि कोई टेक्नोलॉजी ऐसी लगाई जाए जिसमें कि बिजली का खर्चा कम से कम हो, और इस प्रकार के बैक्टीरिया का यूज़ करके, एनारोबिक बैक्टीरिया टेक्नोलॉजी को यूज़ करके, या जो चीज़ वहाँ से मटीरियल वेस्ट मटीरियल निकले उससे कुछ ऊर्जा पैदा करके, जिससे कि सेल्फ सस्टेनिंग प्रोसेस बने, कि गंगा जब तक हो ही नहीं सकती स्वच्छ जब तक कि उसमें अविरल और निर्मल धारा दोनों ना रहे। तो इसलिए बरसात का पानी कैसे गंगा में रोका जाए, और गंगा के खाली गंगा के स्थान पर गंगा की सभी सहायक नदियाँ, राम गंगा है चाहे काली नदी ईस्ट है, सारी नदियों को एक साथ लेना पड़ेगा, ये सब प्रदेश सरकार का विचार है। इस दिशा में हम लोग सब मिलकर, केंद्र और हम लोग सब मिलकर साथ साथ काम कर रहे हैं। So we have a long history of technologies in water treatment, whether it's treatment of lakes, rivers, waterways. Our technology goes back a long way in history, because we had our challenges in Europe, especially after the Second World War. So in areas such as, for example, green chemistry, which means cleaning water without chemical products, we have quite advanced technologies. We also have good knowledge of, for example, I would say renewable energy use, which reduce pollution of waterways, and also the optimization of industrial processes is very much advanced. So the companies in those fields are very interested in coming to help India to with the King Ganga project. So we are looking now helping them to see how best to address and to approach the markets to take part in the projects. So we are now still in a preparatory stage, where we assess the technologies we have, we take a look at the needs on the Indian side, and the various ways in which the collaboration can be made possible. So some companies, for example, have started being members of the international work groups set up by the IIT universities, IIT Plus. That's one way, but we're also looking at private projects for them to take part in. So it's ongoing, but I believe the potential is there for a long-lasting cooperation. Water treatment or waste management ki disha mein bhi बेल्जियम को बहुत दक्ष माना जाता है। 19वीं शताब्दी में इस देश का औद्योगीकरण हुआ और उसके कारण नदी और मिट्टी को पहुंचने वाले नुकसान से इसने जल्द ही निपटना सीख लिया। आज बेल्जियम में इनोवेटिव टेक्निक्स के जरिए नदियों की सफाई की जाती है। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की कॉन्स्टिट्यूएंसी वाराणसी में स्वच्छ गंगा अभियान को परवान चढ़ाने के लिए बेल्जियम लग्जमबर्ग बिजनेस एसोसिएशन फिक्की और उत्तर प्रदेश सरकार का ये मिला जुला कार्यक्रम निश्चित रूप से भविष्य में सकारात्मक असर डालेगा।